दोस्तों भारत में ट्रक को ओवरलोड करने के इस तरीके को अब चाइना ने भी चुरा लिया है, क्योंकि दुनिया में भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ ट्रक गिर ही क्यों न जाए, फिर भी जब तक ट्रक की हाइट दोगुना नहीं कर दी जाती तब तक इनमें सामान भरा जाता है। आखिर चाइना इस तकनीक को क्यों चुरा रहा है, चलिए जानते हैं। दोस्तों ट्रक पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा सामान ट्रांसपोर्ट करते हैं, इसीलिए भारत में 2 ट्रक के पैसे बचाने के लिए एक ही ट्रक के ऊपर सामान लाद देते हैं। वहीं चाइना में तो 3 ट्रक का सामान एक ट्रक में फिट कर देते हैं। पर चाइना में सख्त ट्रैफिक नियम होने की वजह से ट्रक के ऊपर सामान नहीं ला सकते हैं, पर ऐसे वर्कर रखे जाते हैं जो ठूस ठूस कर सामान इसमें भरते हैं और इन सामान के बीच में 1 इंच की भी खाली जगह नहीं छोड़ी जाती, जिसको दोबारा निकालने में लोगों के पसीने छूट जाते हैं।